Assalamu alaikum, dear students. I hope you all are fine and utilizing this time for your studies and working hard. As in our last lecture, we finished our poetry section and we had already finished our novel from intermediate classes. Now we will move towards our prose section. So in our prose section, the very first chapter we are having in the remaining syllabus, that is Spaceship One, and it is written by John Hamilton. It is basically a melodrama, and this Spaceship One is dealing with the science and the technology. And this chapter is, if we talk about generally, in the mean of a nutshell, it's about science and it is dealing with the work of a professor, Whitney, who was a famous scientist, according to the drama. And he was having a great interest in the universe and the space exploration, and he made a great research in the development of space technology, and this Spaceship One was written in 1946, and it was the time period after the Second World War, and at that time science has progressed a lot, but it hasn't progressed too much in the mean of technology and in the mean of exploration of the space. यही वजह है कि इसमें हमारे पास एक स्पेस शिप जो है वो स्पेस के अंदर जाएगा, एक सैटेलाइट स्पेस के अंदर जाएगी. ये एक अजम्पशन है. उस वक्त तक कोई भी इस तरह की रियलिस्टिक कंडीशंस नहीं थी, तो राइटर्स जो होते हैं वो फ्यूचर प्रडिक्शंस करते हैं. तो यहाँ पे जॉन हैमिल्टन जो है वो एक फ्यूचर प्रडिक्शन के हिसाब से बात कर रहे हैं. जब 1946 में इस तरह के हालात नहीं थे, तो इन्होंने ये एक ड्रामा लिखा जिसमें एक स्पेसशिप वन जो है हमारे पास चांद पर जा रहा है. एक एक फैंटेसी इन्होंने क्रिएट की है. इस तरह से हमारे पास लिखने वाले एक और राइटर थे जिनका नाम था एच जी वेल्स. उनकी एक बहुत मशहूर किताब है, डैट इज़ विद द नेम ऑफ इनविजिबल मैन. So many writers had written so many things there at that time after the Second World War. So that chapter is dealing with the works and the efforts of Professor Whitney. With it, there are two other characters. One is William Lee and second one is the Harry. So first of all, let's move towards the characters and the rest of the things and see that how they are going to have it there with us. We'll move toward it. It is the image of the spaceship, okay? So it's going to be very easy for you to understand it. Now, what is the condition here in this melodrama? They are moving towards the moon from the earth. So they are sitting in that sort of a spaceship. And so they are controlling it. They are just managing their way towards the space. And apart from it, the costume they are wearing there, it is the costume, the clothes. यदि जब हम स्पेस में जाते हैं तो आपने देखा होगा बहुत सारी मूवीज़ के अंदर भी, इवन दो इसी तरह का ड्रेस होता है, और ये बहुत महंगा किस्म का ड्रेस होता है जो हमारे पास एस्ट्रोनॉमर्स पहनते हैं इसको. इस चैप्टर में हम साइंस की प्रोग्रेस के हवाले से, रेलिवेंसी की हवाले से बात करेंगे और देखेंगे कि हाउ थिंग्स आर मूविंग देयर. तो हम मूव करते हैं. सबसे पहले हमारे पास है द इंट्रोडक्शन ऑफ द ऑथर. ऑथर का इंट्रोडक्शन है हमारे पास. हम ऑथर के इंट्रोडक्शन को देखते हैं और उसके बाद हम आगे चलते हैं. हमारे पास इस ऑथर के इंट्रोडक्शन में सबसे पहले हमारे पास है जॉन हैमिल्टन. John Hamilton was born in 1898 and he was educated at Oxford.
and he spent his life in teaching. He was a good teacher. He was having the administrative skills too. And along with it, he worked with the publishing agency. And in 1930, he became the chairman of a village drama society. बहुत बड़ी सोसाइटी थी उस दौर में जहाँ पे थिएटर हमारे पास था और थिएटर में ड्रामे जो है परफॉर्म किए जाते थे, तो ये उसके चेयरमैन थे उस सोसाइटी के. और इसके अलावा ही वॉज अ वेल नोन एडिटर ऑफ लिटरेरी टेक्स्ट एंड हैज़ बीन अ फ्रीक्वेंट कंट्रीब्यूटर टू लिटरेरी जर्नल्स एंड बीबीसी प्रोग्राम्स. हीज पब्लिकेशन इंक्लूड्स बहुत सारे पब्लिक हैं जिनमें से एक शामिल है स्टीवनसन कंपेनियन एंड 18th सेंचुरी जर्नल. But the this fantasy we are having is a fantasy, okay? Spaceship One is a fantasy, okay? It's not based on reality. It's an imaginative concern. It's based on imagination. And that was written in 1946. And it was long before any space flights have been attempted. उस वक्त तक कोई इस तरह की हमारे पास flights या इस तरह के कोई अटेम्प्ट्स नहीं किए गए थे कि जहाँ पर इंसान जो है स्पेस के अंदर गया था. ओके, सो लेट्स मूव एंड सी द करेक्टर्स. द करेक्टर्स वी आर हैविंग द फर्स्ट वन दैट इज़ द हैरी. हैरी इज़ अ 20 इयर्स ओल्ड यंग मैन, सॉरी 25 इयर्स ओल्ड यंग मैन. एंड द कॉस्ट्यूम वी शोड यू इन द सेकेंड पिक्चर, हमने दिखाया था आपको कॉस्ट्यूम. सो ही इज़ वेयरिंग सच अ कॉस्ट्यूम देयर. ही इज़ वेयरिंग ग्रे हाई नेक्ड वोलन स्वेटर, ग्रे फ्लैनल ट्राउजर एंड ब्लैक शू. ड्रेस सबका एक जैसा ही है. हैरी इज हैविंग दिस ड्रेस, द ड्रेस सेम ड्रेस इज देयर विद विल एंड प्रोफेसर विट्नी इज हैविंग द सेम ड्रेस टू देयर. वी टॉक अबाउट द हैरी. विल विल इज अ डार्क हेयर्ड मैन ऑफ 35 इयर्स ओल्ड वेयरिंग द सेम ड्रेस. प्रोफेसर विट्नी ही इज अ वाइटल मैन ऑफ 70 इयर्स ओल्ड. अब प्रोफेसर विटनी और हैरी का एक रिलेशनशिप है. हैरी जो है प्रोफेसर विटनी के होने वाले सन इन लॉ हैं. इसी तरह से प्रोफेसर विटनी जो हैं वो हैरी के फादर इन लॉ हैं. और प्रोफेसर विटनी की जो बेटी हैं उनका नाम है कैथरीन, द डॉटर ऑफ विटनी एंड फियांसे ऑफ हैरी. ये चार कैरेक्टर्स हैं हमारे पास जो इसके अंदर हमें मिलेंगे. ओके, नाउ वी विल मूव अहेड टूवर्ड्स द key notes and the explanation of the whole chapter there. First of all, we are having the scene there. Scene hai hamare paas graphical description hai. They are letting you know that how the space ship is designed, what are the things. The things they have discussed here, they are telling us the cabins there in it, they are telling us the lights in it, they are telling us the gears and how that is moving. They are letting us know the windows. आपने टॉम एंड जेरी कार्टून देखे हो तो उसके अंदर स्पेसशिप आपको कॉमन नज़र आएगा. आप मूवीज देखी हो द स्टार्स, द गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी, उसके अंदर आपको नज़र आएगा. आपने मूवी देखी हो ग्रेविटी, यू इट्स गोइंग टू बी वेरी इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड इट. आपने मूवी देखी हो मार्टन, इट्स गोइंग टू बी वेरी इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड द स्पेसशिप एंड इट्स सराउंडिंग्स. तो ये हमारे पास जो डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं ये स्पेसशिप का डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं. उस स्पेसशिप के डिस्क्रिप्शन के बाद इट्स द स्टार्ट ऑफ द ड्रामा. नाउ इन द बिगिनिंग वी आर हैविंग टू करेक्टर्स देयर, विल एंड द हैरी. विल इज कंट्रोलिंग द स्पेसशिप, कंट्रोल कर रहे हैं, फोकस किए हुए हैं. और हैरी जो है हमारे पास साथ में एक बंक है. बंक यू कैन इमेजिन लाइक द बर्थ ऑफ द ट्रेन एंड हैरी इज स्लीपिंग देयर. सो हैरी ने कहा था विल को कि मुझे 6 बजे तक उठा देना. वाई कैथरीन जो कि उनकी फैंसी हैं वो उनको कॉल करने वाली होंगी 6 बजे तक. और वो चांद पर लैंड करने से पहले दे आर इन पोजिशन दैट दे आर गोइंग टू लैंड ऑन द मून वेरी सून. तो वो कैथरीन से बात करेंगे. अब हैरी की आंख खुल जाती है, हैरी जाग जाते हैं और विल से बात कर रहे होते हैं. ठीक है ना, तो कहते हैं कि कैथरीन की कॉल आई तो विल जो है वो हैरी को बताते नो देर इज़ नथिंग लाइक दिस. सो वाइल दे वर टॉकिंग अबाउट इट
And he asked that how well the spaceship is behaving, means how is it working, or is it in control. Will is saying yes, it is in control and it's going very well and we are moving in a very good way. तो इसी तरह हमारे पास प्रोफेसर विटनी का अराइवल होता है. प्रोफेसर विटनी जो हमारे पास आते हैं, वी टोल्ड यू इट्स अ वाइटल मैन इन द 70s. अब ये नींद से उठकर आ रहे हैं एंड एट दैट मोमेंट ही इज टॉर्चर्ड विद एंजाइटी. एंजाइटी की वजह से, तो वैसे ये भी परेशान से हैं, कोई मसला है इनके साथ, ठीक है ना. आते ही मॉर्निंग ग्रीटिंग्स एक्सचेंज करते हैं प्रोफेसर विटनी, हैरी एंड द विल. आफ्टर इट द नेक्स्ट थिंग ही आस्क्ड दैट इज देयर एनी सिग्नल, इज देयर एनी कॉल फ्रॉम द अर्थ, फ्रॉम द कैथरीन, ठीक है. विल जो है वो रिस्पॉन्स करते हैं और कहते हैं कि नहीं, देर इज नथिंग लाइक दिस, ओके, एंड देर इज नो कम्युनिकेशन हैपन देर इन द लास्ट फ्यू, इन द लास्ट वन आवर, ओके. आफ्टर इट विटनी वाज देयर एंड ही आस्क्ड अबाउट द स्पेस शिप दैट हाउ इज इट मूविंग. तो बताते हैं कि स्पेसशिप इज मूविंग वेल एंड इट्स वर्किंग वेरी गुड देयर. उसके बाद विल और विटनी के दरमियान कन्वर्सेशन होती है. इन इट विटनी आस्क्ड अ क्वेश्चन एंड द क्वेश्चन इज दैट डू यू एवर ड्रीम विल. तो विल कहते हैं नॉट ऑफन बट आई हैव हैड अ रिकरेंट ड्रीम एवर सिंस बॉयहुड. कहते हैं कि नहीं, मुझे ड्रीम नहीं आते, लेकिन मुझे बचपन का एक ख्वाब है जो कि बार बार आता रहता है. तो विटनी अगेन उनसे पूछते हैं हैव योर ड्रीम एवर कम ट्रू, मतलब कभी तुम्हारे ख्वाब सच्चे हुए हैं. तो विल कहते हैं देर वॉज वन क्यूरिंग थिंग कोइंसिडेंस आई सपोज, बोला जितने मैंने ख्वाब देखे उनमें से एक ख्वाब मेरा सच्चा हुआ था और वो शायद कोई ऐसे ही कोइंसिडेंस हुआ था. And then Whitney again told that I have never dreamed since the war until I last night. मतलब सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद से लेके अब तक मुझे कोई ड्रीम नहीं आया सिवाय इस ड्रीम के जो कि मुझे कल रात आया जब ये सोने गए हुए थे. अब ये सोकर उठकर आए थे तो ये एंजाइटी में इसी लिए थे कि इन्होंने कोई ख्वाब देखा है. ना जब ये सब बात करें तो ख्वाबों के हवाले से बात करें तो हम वी आर हैविंग सो मेनी राइटर्स हु हैव टॉक्ड अबाउट दीज थिंग्स, स्पेशली सिगमंड फ्राइड एंड ही इन हिज बुक द इंटरप्रिटेशन ऑफ द ड्रीम्स, द वे ही इज डिस्कसिंग एंड डिस्क्राइबिंग अबाउट द ड्रीम्स दैट व्हेन वी आर स्लीपिंग आवर माइंड एंड आवर सबकॉन्शियस इज वर्किंग ओवर देयर. इसी तरह से हमारे पास अल्लामा इब्ने सीरन की किताब है उर्दू के अंदर ताबीरुर रोया. Apart from it, Hazrat Yusuf alayhi salam book that is Khwabnama. Now, अब इन किताबों के अंदर देखें ख्वाब हम सब देखते हैं और जब हम ख्वाब देखते हैं तो ख्वाबों के पीछे मौजूद मुहर्रकात या ख्वाब आते किए हैं उन चीज़ों को ट्रेस आउट करने की कोशिश ज़रूर करते हैं. ये ह्यूमन नेचर है टू फाइंड आउट व्हाट्स गोइंग ऑन देयर विद अस. सो विटनी इज़ आस्किंग द सेम थिंग हियर कि उसे जो ख्वाब आया है उस ख्वाब के बारे में जो उसने देखा है तो वो परेशान है. तो फिल पूछते हैं यू स्लेप्ट बैडली सर. सर यस नाइटमेयर, इट वाज अ नाइटमेयर, एवरीथिंग आई हैव फियर एवरी हॉरर, दिस इज यू नो एवरी हॉरर. व्हेन डिड यू हियर लास्ट फ्रॉम बेस, बोला कि आपने कब सुना था उनसे. हैरी उनको बताते हैं कि मैंने तकरीबन एक घंटे पहले वहाँ पर उनसे हमारा कम्युनिकेट करने की कोशिश की थी बट देयर वॉज नथिंग लाइक दिस. तो विटनी जो हैं कुछ सही दिखाई नहीं देते हैं और वहाँ से चले जाते हैं. तो उसके बाद जो है हैरी एंड द विल विद देयर. तो हैरी और विल जो है वो बात करते हैं कि प्रोफेसर विटनी ने एक स्पेसशिप इससे पहले भी भेजा था लास्ट वन अ मंथ अगो डेट वाज देयर ऑन द मून बट देयर वर थ्री शिप, ठीक है ना. तीन शीप थे उसके अंदर और वो बिल्कुल कामयाब रहा था. उसके बाद हम लोग आए हैं एक महीने के बाद और हम चांद पर जा रहे हैं. इसी दौरान सॉरी विटनी जाते नहीं, विटनी वहीं पर होते हैं और फिर पूछते हैं कि दोबारा कम्युनिकेट करो. हैरी दोबारा कम्युनिकेट करते हैं देर बट देर वॉज नथिंग लाइक दिस. आफ्टर इट विटनी वेंट इनसाइड, विटनी अंदर चले जाते हैं और
उस वक्त हैरी और विल दोनों आपस में बैठकर बात करते हैं और कहते हैं कि इनको क्या हो गया है, कि कैसी बातें करें। ये वक्त है इंजॉय करने का, ये वक्त है इस खुशी को मनाने का, डेट वी पीपल आर गोइंग टू लैंड ऑन द मून एंड वी आर गोइंग टू बी द फर्स्ट वन हु आर गोइंग टू लैंड। तो पता नहीं क्यों ये इस तरह से बिहेव कर रहे हैं, बट इज़ द रीज़न, आई हैव नो आइडिया अबाउट इट। तो हैरी विल से पूछते हैं कि आप इनके साथ कब से काम कर रहे हैं, तो बताते हैं कि तकरीबन 8 साल से इनके साथ काम कर रहे हैं। एंड आई नो दैट मैन इज़ अ वेरी जीनियस, जीनियस इन डीड। दैट विटनी जो है उसके हिसाब से वो कहता है कि वो चांद पर जाना इसका पहला स्टेपिंग स्टोन है। ये जो शख्स है ही इज़ विलिंग ओवर देयर टू मूव ऑन विद द थिंग्स ऑन द मार्स एंड द वेनस एंड ही इज रीचिंग आउट टू। और इसके लिए इन्होंने एक न्यू शिप भी बनाया था एंड दैट न्यू शिप ही वर्कड हार्ड ऑन इट एंड ही गेव द नेम ऑफ दैट शिप एज अ नोहाज आर्क। नोहाज आर्क यू नो, अकॉर्डिंग टू द टीचिंग ऑफ बाइबल एंड अकॉर्डिंग टू द टीचिंग ऑफ इस्लाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती को नोहाज आर्क कहा जाता है। कहा जाता है कि इनको नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू द कुरान एंड अकॉर्डिंग टू द बाइबल पूरी दुनिया ख़त्म हो गई थी, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बचे थे और उनकी कश्ती बची थी और उसमें मौजूद वो जानवरों और स्पीशीज़ के जोड़े जिन्हें रखे थे वो बचे थे, इसीलिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी कहा जाता है। तो विटनी ने इसी तरह से एक शिप बनाया था जिसका नाम इन्होंने आदम सानी दिया, ओ सॉरी नू नूहज आर्क दिया। नाउ कहते हैं कि ये इतने जीनियस है, इतने कमाल के आदमी है, कौन हमारे पास, प्रोफेसर विटनी। नाउ अपार्ट फ्रॉम इट देन दे मूव्ड अहेड, और बड़ी ही कमाल की बात होती है यहाँ पर, किसके बारे में, अबाउट प्रोफेसर विटनी। और हमारे पास जो है ये वर्ड्स हैं जो हमारे पास यूज़ हुए हैं, बड़े कमाल के वर्ड्स हैं एंड दीज वर्ड्स आर यूज बाय द हैरी। सो दैट सॉरी विल यूज़ करते हैं, कहते हैं कि ओनली इन द सेंस दैट ऑल जीनियस आर मैड। ये वर्ड्स इन्होंने यूज़ किए थे विटनी के लिए, प्रोफेसर विटनी के लिए। और वो कहते हैं कि एवरी जीनियस मैन वी आर हैविंग इन दिस वर्ल्ड दे आर बैड। नाउ इट डजंट मीन दैट दे आर इनसेन, इट मीन्स दैट दे आर नॉट एवरेज पीपल मैन, दे आर इंटायरली डिफरेंट, इंटायरली यूनिक ऑन द बिहाफ ऑफ देयर थिंकिंग, ऑन द बिहाफ ऑफ देयर अप्रोच, ऑन द बिहाफ ऑफ देयर रीज़न, ऑन द बिहाफ ऑफ देयर इमोशंस। अभी जितनी भी तस्वीरें हम देख रहे हैं यहाँ पे हमने पुट की है, इसके अंदर जितने भी लोग आपको नजर आएंगे, स्टीव जॉब्स जो आज के मौजूदा दौर में बहुत बड़ा नाम है, मौलाना रूमी हमारे पास यहाँ पे मौजूद हैं, लुई पाश्चर हैं, ऑल दीज ग्रेट पीपल आर मेड इन द मीन ऑफ बींग जीनियस एंड ऑल जीनियस आर मेड। हर इंसान जो जीनियस है वो पागल होता है, ये बात इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि वो डिफरेंट होता है। अब मैड को हमारे यहाँ पे क्योंकि नेगेटिवली यूज़ किया जाता है, तो इसीलिए हमारे पास जो है हैरी भी यही ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं कि तुम्हारा क्या मतलब है कि प्रोफेसर इतनी नॉर्मल नहीं है। सो विल जो है उनको समझाते हैं, नो इट्स नॉट द वे आई एम आस्किंग, ओके आई एम आस्किंग दैट ही इज़ मैड इन अ वेरी डिफरेंट मैनर, इन अ वेरी डिफरेंट सेंस। तो इस पर एक बड़ी कमाल की किताब है, डैट इज़ विद द नेम ऑफ इडियट, डैट इज़ रिटन बाय फिदर दोस्तोव्स्की एंड देर इज़ अ करेक्टर विद द नेम ऑफ प्रिंस मिशकिन। और उसको बहुत ही ज़्यादा क्या कहते हैं मैड किस्म का इंसान दिखाया गया है, लेकिन वो मैड जो है हमारे पास बहुत ही सिंपल मीनिंग में फूल दिखाया गया है उनको। तो आपको तारीख के अंदर ऐसे बहुत सारे लोग दिखाई देंगे, बहुत सारे लोगों के बारे में आप पढ़ेंगे जानेंगे, जो कि नज़र आएगा आपको कि उन्होंने जो काम किए हैं ज़िंदगी के अंदर, द वे दे हैव कंट्रीब्यूटेड, द वे दे हैव वर्कड, इट इज़ आस्किंग देम टू बी रिमेम्बर्ड लाइक दिस। सो ये होता रहता है, इसमें कोई ऐसा मामला नहीं। जैसे अब हम एक मैडमैन की बात करते हैं और वो मैडमैन बड़े कमाल के थे, इस शख्स ने ही स्टार्टेड
to work in trade in 1831, and that was man was from America, and he was not succeeded in it. Then again, in 1832, he took part in politics. He was defeated in it. Then in 1834, he again took part in trade. He was not successful there in it too. In 1843, he again took part in politics and he became the member of Congress. और इसका नाम पार्टी के उम्मीदवारों की फहरिस्त में नहीं आया. 1855 में इसको पहली बार मौका मिला और वो सेनेट के लिए खड़ा हुआ सेनेट के इलेक्शंस में, और उनमें भी हार गया. देन अगेन इन 1858 ही टुक पार्ट इन इलेक्शंस ऑफ सेनेट अगेन, फिर शिकस्त हुई. अब ये बार बार नाकाम होने वाला शख्स जो है, ये जीनियस था, ये बैट था, और इसका नाम था इब्राहम लिंकन. And he became the president of America in 1860. और इसने अमेरिका की तामीर में इतना बड़ा काम किया है कि जो आज वो नए अमेरिका का मेमार समझा जाता है. एंड डॉक्टर नॉर्मन विंसेंट पेल, बड़े कमाल की किताबें हैं इनकी, द पावर ऑफ योर सबकॉन्शियस माइंड, बहुत अच्छी किताब है. उसके अंदर इन्होंने बहुत अच्छी लाइन्स इब्राहम लिंकन के लिए कोट की हैं, और वो ये हैं कि ही न्यू how to accept defeat, and when you know that how to accept defeat, then you are ready for your victory and for your success. तो विटनी जो है हमारे पास इस तरह के जीनियस आदमी हैं. आगे हमारे पास चलते हैं, और हमारे पास दोबारा विटनी आते हैं, और विटनी आते ही पूछते हैं कि क्या तुम्हारा रब्ता हुआ है, do you have any contact from the base? नहीं सर, नहीं हुआ. अब एजिटेशन बढ़ रही है विटनी की, और अब बता रहे हैं हैरी और विल कि विद इन 5 मिनट्स वी आर गोइंग टू लैंड ऑन द मून. इस दौरान इनसे सवाल पूछते हैं विटनी से हैरी कि हाउ मच टाइम विल इट टेक अस टू रीच ऑन द मार्स. ही सेड इन 129 डेज वी आर गोइंग टू बी देयर ऑन द मार्स. सी अब फैंटेसी कितनी अच्छी है 1946 के अंदर, कि किस तरह से वो लोग सोच रहे हैं कि चांद पर चले गए हम, और नील आर्मस्ट्रांग उसके बाद चांद पर गए, और उसके बाद उन्होंने कहा कि उसके कुछ अर्से बाद हम मार्स पर भी चले जाएंगे. द वे साइंस इज़ वर्किंग नाउ, इट इज़ क्वाइट गुड टू हैव द फैंटेसी देयर. तो जब ये बातें हो रही होती तो विटनी बताते हैं, पूछते हैं उनसे कि तारीख क्या है कल. कहते हैं कि तारीख 1 मई है. देन विटनी टोल्ड देम दैट हाउ ही मेट विद जुडिथ. जुडिथ जो है विटनी की वाइफ हैं. बता दें कि किस तरह से 1 मई को वो उनसे मिले थे. मिले क्या थे, कॉलेज में थे ये. उस कॉलेज के अंदर ये भी वो कश्ती पर थी, वो भी एक कश्ती पर थी, दोनों साथ जा रहे थे, तो सफ़र कर रहे थे अलग अलग कश्ती में. तो जोड़े की कश्ती जो होती है वो पानी में अपना बैलेंस खो देती है, और वो पानी में गिर जाती हैं. एंड देन ही रेस्क्यूड हर, गेव द टावल, एंड ही मिस्ड हर टू लेक्चर देयर. इस तरह से इनको इनसे मोहब्बत हो जाती है, एंड इन डेट वे ही गॉट मैरिड ओवर देयर. Now, while they were talking, इसमें हमारे पास जो है राइटर जो है, now, see the writer's subjectivity here. साइंस के ऊपर काम किया है तो साइंटिस्ट हैं. तो हैरी के थ्रू वो ये बात कहवाते हैं और कहते हैं कि नेशन हैड गॉन ऑन वेस्टिंग टाइम्स ऑन आर्ट्स. बड़े क्रिटिकल रिमार्क हैं आर्ट्स के बारे में, कि वो कौम है या हमारी कौम जिन्होंने सिर्फ आर्ट्स में काम किया, उन्होंने कौम का बहुत बड़ा नुकसान किया है. According to writer is basically, I'm telling you that he is having sympathy with the science and having no sympathy with the arts. तो उसके हिसाब से arts पे काम करना बेकार है, time का ज़या है. So if you are scientist, believe me, you will think about the social sciences, humanities, बेकार है. इसी तरह से अगर आप एक artist हैं तो आपको science अजीब लगेगी. तो ये critical remarks रहते हैं हमारे पास, तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है. वो बताते हैं कि साइंस हैज़ प्रोग्रेस्ड अलॉट. साइंस ने बहुत तरक्की की है, न्यूक्लियर इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल ब्रेन्स, जेट्स, बायोकेमिस्ट्री, टेलीविजन, रडार, रॉकेट्स, ऑल दीज थिंग्स. द साइंस हैज़ प्रोग्रेस्ड, इट्स अ वंडरफुल थिंग देयर. नाउ इस दिन जब बात कर रहे होते हैं तो हैरी बताते, देखो ये छोटी सी गन जो मैं लेकर आया हूँ यहाँ पर,
अगर स्पेस में कोई हम पर हमला करेगा तो हम उससे लड़ेंगे। अच्छा, ये सुनने के बाद विटनी को बहुत गुस्सा आता है। प्रोफेसर विटनी इज सेइंग दैट गॉड हेवंस, इट इज द डेस्टिनी ऑफ अ मैन। डांटते हैं उसको हैरी को, कहते हैं तुम जानते हैं क्या हो वार के बारे में, मैंने वर्ल्ड वार टू खुद देखी है, विटनेस किया है मैंने। एंड वार इज ऑलवेज अनथिंकेबल, यू डोंट नो व्हेन वार इज गोइंग टू ब्रेक एंड व्हाट इज गोइंग टू हैपन देयर। गुस्सा करते हैं बहुत, बोले और व्हेन वार इज गोइंग टू बी देयर बिलीव मी वी आर नॉट गोइंग टू बी एबल टू कंट्रोल एनीथिंग देयर। वार इज सच अबनॉर्मेबल सॉर्ट ऑफ अ थिंग देयर, जंग इतनी बुरी चीज़ होती है हमारे पास, सब कुछ तबाह बर्बाद कर देती है। अब फार के हवाले से देखा जाए तो नेपोलियन बोनापार्ट को, इन्होंने ही वांटेड टू मेक फ्रांस अ कंट्री दैट इज गोइंग टू कंट्रोल द होल यूरोप। ऑलमोस्ट इन्होंने बरतानिया और रशिया के कुछ इलाके के अलावा पूरे यूरोप को कंट्रोल कर लिया था, यूरोप को कंकर्ड कर लिया था। लेकिन वार वार होती है और उसमें इनको शिकस्त हुई थी, तो वार के जो अजाब होता है ना वो आपके लिए मुश्किल है कि आप उसे समझ सको। ये चीज़ें समझाते हैं इनको। और डेस्टिनी ऑफ मैन, यू कांट प्रिडिक्ट द डेस्टिनी ऑफ मैन देयर। देखें आज हम इतनी तरक्की कर गए, नाउ वी आर हैविंग अ कोरोना देयर इन द वर्ल्ड, सो दैट इज़ द डेस्टिनी ऑफ मैन, सो यू कांट थिंक एंड यू कांट से अबाउट इट। व्हाइल दे वर टॉकिंग देयर इज सिग्नल, कैथरीन की कॉल आती है। कैथरीन डरी हुई हैं, परेशान हैं, सबसे सलाम दुआ करती हैं, सबसे ग्रीटिंग्स करती हैं, उसके बाद मैसेज देती हैं वालिद को कि आप लोग यू मस्ट नॉट कम बैक टू द इंग्लैंड, यू मस्ट लैंड इन कैनेडा। पूछते क्यों, बोला इंग्लैंड ख़त्म हो गया, इंग्लैंड अब ख़त्म हो गया, इंग्लैंड अब नहीं रहा है। मतलब ऐसा क्या हुआ कि इंग्लैंड अब ख़त्म हो गया, इंग्लैंड अब नहीं रहा है? बताते हैं कि यहाँ पर हमारे पास आज सुबह जब मैं उठी, नथिंग वॉज वर्किंग अप हेयर, देर वॉज अ कट ऑफ इन द लाइट एंड व्हेन आई लुक्ड आउट ऑफ द विंडो द सन वॉज शाइनिंग बट द स्काई वॉज फुल ऑफ ग्रेट ग्रे कैनिस्टर्स फॉलिंग, दे ब्रस्ट इन ऑल एयर एंड एंड स्प्रेड आउट अ हैवी ब्राउन ऑयल फॉग। तो यहाँ पर इंग्लैंड के ऊपर किसी ने हमला कर दिया है और शायद विटनी कहते हैं कि इट्स द बिगनिंग ऑफ द न्यूक्लियर वार। फिर विटनी पूछते हैं कैथरीन से कि तुम्हारी वालदा कहाँ है, वो कहते हैं कि शायद आई एम द ओनली वन हु इज़ देयर ऑन ऑन द टॉप, अपार्ट फ्रॉम इट एवरी वन इज़ देयर एट द बॉटम, और मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी बचाओ, सबके सब मर चुके हैं। कैथरीन डरी हुई हैं, कैथरीन कहते हैं कि शायद मुलाकात ना हो आपसे, कैथरीन रोती हैं, इसी को देखकर हैरी भी रोते हैं और वो खुदा हाफिज़ कहते हैं। और खुदा हाफिज़ कहने से पहले जो है प्रोफेसर विटनी कहते हैं कि दे आर गोइंग टू बी हेयर सून, तो आप एक काम करो, यू नीड टू किल योर सेल्फ। तो कहती कैसे, पता है कि यहाँ पर जिस छत पर आप बैठे हो सबसे ऊपर ऑन द टॉप, हेयर यू आर गोइंग टू हैव टू क्रॉप ट्यूब्स, एक में ग्रे फुल्ड है और एक में येलो, तो आपने क्या करना है, येलो को पानी में मिलाओ और उसे पी जाओ एंड देन द वाटर। वो ऐसा ही करती है कैथरीन, इट्स द एंड ऑफ द कैथरीन हियर, कैथरीन की डेथ हो जाती है, कैथरीन मर जाती हैं। एंड प्रोफेसर विटनी, हैरी एंड विल दे लैंडेड ऑन द मून। सो दिस चैप्टर बेसिकली वी कैन से दैट दिस चैप्टर इज बेसिकली डीलिंग विद द साइंस, द स्पेस, द टेक्नोलॉजी। And in the end, the way the Professor Whitney asked her daughter, it shows that Professor Whitney listened her daughter with patience. Then he advised her to kill herself for death,
right? Because death would be more honorable rather than falling in the hands of the enemy. And she followed as the way father told her. So that is the end of the chapter. इस चैप्टर के अंदर से हमारे पास जो क्वेश्चंस आते हैं वो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आते हैं और एमसीक्यूज आता है. लॉन्ग क्वेश्चन इसके अंदर से कोई भी नहीं आता है. तो अब हम यहाँ पे आपको लीव करते हैं एंड वी विल लीव यू विद द स्टोरी. एंड द स्टोरी इज अ वेरी सिंपल वन, आसान सी स्टोरी है हमारे पास. एक फकीर अपने साथ वाले गांव में एक अमीर आदमी से मिलने के लिए जाता है और जब वो मिलकर वापस आ रहा होता है तो वापसी पर जंगल के रास्ते अपने गांव की तरफ लौट रहा होता है. एंड द रिच मैन ही मेट देयर ही वाज वेरी जेनरस एंड ही ट्रीटेड एवरीवन जेनरसली एंड ही गेव मनी टू देम विद ऑनर. तो इसको भी कुछ शर्फियाँ वशर्फियाँ दौलत वौलत दी. ठीक है, अब वो सोने की अशर्फियाँ लेकर वापस आया. अब रास्ते में जब वो आ रहा था तो अपने ही धुन में चला जा रहा, तो रास्ते में ही मट विद अ बियर देयर, एक रीच से मिलते हैं. फकीर को अंदाजा हुआ कि मुश्किल में फंस गया, उसे कोई तरकीब ना सोची तो वो आखिर में आगे भागने लगा. भागने लगा तो रीच भी उसके पीछे पीछे भागने लगा. दौड़ते दौड़ते फकीर बुरी तरह से थक गया. फकीर थकर के मारे एक जगह खड़ा हो गया और रिच उसके पास आ गया. अब दोनों एक दूसरे के सामने. फकीर ने सोचा आप जान तो बचानी है बच्चों, नाउ टू सेव द लाइफ ही नीड टू फाइट विद द रिच. सो व्हाइल ही वाज थिंकिंग दैट फकीर जंप्ड ऑन दैट बैकर जंप्ड ऑन द बियर. अब दोनों लड़ने लग गए. लड़ते लड़ते फकीर ने रीच की दुम को पकड़ लिया और दुम को पकड़ जोर जोर से घुमाने लगे घुमाने लगे घुमाने लगे. अब दोबारा ही वॉज डूइंग दैट थिंग देयर, तो उनके पास जो उनकी अशर्फियाँ थी वो अशर्फियाँ जो थी वो गिर गईं. द कॉइन्स ही वॉज हैविंग ओवर देयर अब गिर गई. तो उसने बोला कि अशर्फियों को छोड़ो, इस वक्त जान बचाओ. व्हाइल ही वॉज डूइंग ओवर देयर दैट थिंग देयर वॉज अ अराइवल ऑफ अ वुड कटर. लकड़हारा वहाँ पर आया, उन दोनों को गौर से देखने लगा और परेशान हुआ ये हो क्या रहा है. तो फिर उसने फकीर से पूछा भाई ये आप क्या कर रहे हो, चारों तरफ सोने के सिक्के क्यों बिखरे हुए हैं. फकीर ने लकड़हारे की आवाज़ सुनकर ही वॉज हैविंग द आइडिया एंड अ ट्रिक इन हिज माइंड दैट इट इज़ द ओनली वे टू सेव हिज लाइफ. बोला इस रीच की दुम को पकड़ के जोर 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 घुमाने से इसके अंदर से क्या निकल रहे हैं, सोने के सिक्के निकल रहे हैं. अब देखो मैंने तो इस दुम को बहुत घुमा लिया है, तो अब तुम चाहो तो तुम आओ तुम घुमाओ और जितने सोने के सिक्के निकले वो तुम्हारे. लकड़हारा लालच में आ जाता है. लकड़हारा आके उसके बाद उस रीच की दुम को जहाँ से वो छोड़ते हैं, क्या नाम है मारे फकीर, वो उसको घुमाने लग जाते हैं और फकीर सारे पैसे उठाकर वहाँ से अशर पर उठाकर भाग जाते हैं. एंड इन द एंड व्हेन लकड़हारा वाज देयर एंड ही टाइड टू मच, थक जाते हैं बहुत ज़्यादा, तो उस रीच को छोड़ देते हैं और उनको अंदाजा होता था कि कोई बेशर्फी नहीं तो वो रीच उसको खा जाता है. सो डैट स्टोरी इज टेलिंग यू डैट ट्राई नॉट टू बिलीव ऑन एवरीवन, किसी पर भी बहुत जल्दी यकीन और एतबार नहीं करना है. ठीक है, और एतबार करना है तो सोच समझ कर करना है. क्यों? क्योंकि आप इस दुनिया में अकेले नहीं हैं, बल्कि यहाँ पर बहुत से दूसरे लोग भी हैं और वो सब आपसे आगे ज़्यादा बढ़ने और आप पर गालिब होने की कोशिश करते रहते हैं. इस सूरत हाल के अंदर आपके पास सिर्फ दो ही रास्ते हैं. एक ये है कि जब कोई दूसरा आपको अपनी राह में हायल नज़र आए तो वहाँ आपसे लड़ना शुरू कर दें. दूसरा तरीका ये है कि टकराव से बचकर अपनी मुस्बत तामीर को क्रिएट करें और आगे बढ़ने की कोशिश करें. और हमें कभी भी जब हम ज़िंदगी को देखते हैं कि तारीख का तरीका बताता है कि इस दुनिया में सिर्फ दूसरा तरीका कामयाब तरीका है. एंड व्हेन यू आर गोइंग टू हैव द पॉजिटिव कंस्ट्रक्शन ऑफ द थिंग्स विद योर पॉजिटिव इमेजिनेशन एंड विद योर पॉजिटिव फैंटेसी, इसके बरक्स पहला तरीका सिर्फ बर्बादी का तरीका है.
क्यों, अगर समुद्री जहाज़ को आप चलते हुए देखते हैं और अगर चलते हुए रास्ते में चट्टान मिल जाए तो वो इससे कतरा कर निकल जाता है, इसे टकराता नहीं है। और जो जहाज़ इससे लड़कर जाता है, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो टाइटैनिक ही क्यों ना हो, वो टूट कर ख़त्म हो जाता है। ऐसे जहाज़ के लिए मंजिल पर पहुंचना मुमकिन नहीं होता है। सो विश यू बेस्ट ऑफ लक फॉर द रेस्ट ऑफ द डेज एंड होप टू सी यू सून विद आवर नेक्स्ट चैप्टर। टिल दैट टाइम, अल्लाह हाफिज़ एंड गुड बाय।